कविता कमला दास द्वारा लिखी गई एक आत्मकथात्मक कविता है जिसमें उन्होंने अपने बचपन के एक कड़वे अनुभव को साझा किया है। ये कविता उन अकेलेपन, अपमान और दुख की भावना को व्यक्त करती है। 1. Today the world is a little more my own. आज दुनिया थोड़ी अधिक मेरी अपनी है। No need to remember the pain. दर्द को याद करने की कोई जरूरत नहीं। A blue frocked woman caused. एक नीली फ्रॉक पहनी हुई महिला ने दिया था फेंक कर 4 words at me like pots and pans. मुझ पर शब्दों को बर्तनों की तरह ताकि वे गिरे। Fat honey colored day of peace. उस मधु रंग वाले शांतिपूर्ण दिन को नष्ट कर दिया। Why don't you join the others? तुम दूसरों के साथ क्यों नहीं शामिल होती? A peculiar child. You don't cry. You एक अजीब बच्ची हो, तुम रोती नहीं हो। 8. Don't throw tantrums. You sit alone. तुम जिद नहीं करती, तुम अकेले बैठती हो। The children were all singing. सभी बच्चे laughed at me. वे मुझ पर हंस रहे थे। I hid my face in the sun-warmed hedge. मैंने अपना चेहरा धूप से गर्म झाड़ियों में छुपा लिया। And smelt the flowers and the pain. और फूलों की खुशबू के साथ दर्द भी महसूस किया। The words are muffled now. वे शब्द अब मंद हो गए हैं। Hansi 14. Face is only a blur. The years have. चेहरे बस धुंधले हो गए हैं। Vershoned along, stopping briefly. तेजी से गुजर गए, संक्षेप में रुके। At beloved halts and moving प्रिय ठहरावों पर और आगे बढ़ते हुए। Sadly on. My mind has found. उदासी के साथ मेरा मन। An adult peace. No need to remember. एक परिपक्व शांति पा चुका है। याद करने की जरूरत नहीं। That picnic day when I lay hidden. उस पिकनिक के दिन की जब मैं छिपी हुई थी। By a hedge watching the steel white sun. एक झाड़ी के पास चमकीले सफेद सूरज को देखते हुए। ये कविता कवयित्री कमला दास के बचपन के एक कड़वे अनुभव पर आधारित है। जब वह छोटी थी तब एक स्कूल पिकनिक के दौरान उनकी शिक्षिका ने उन्हें डांटा क्योंकि वह अन्य बच्चों के साथ घुल मिलकर नहीं खेल रही थी। इस अपमानजनक स्थिति में अन्य बच्चों ने उनका मजाक उड़ाया और हंस पड़े। दुखी होकर उन्होंने झाड़ियों के पीछे छिपकर अपने आंसू बहाए और फूलों की खुशबू में अपने दर्द को महसूस किया। हालांकि समय के साथ कवित्री ने इस बचपन की पीड़ा को पीछे छोड़ दिया और अब वह वयस्क शांति एडल्ट पीस तक पहुंच गई है। कविता ये दर्शाती है कि कैसे समय के साथ पुराने घाव भर जाते हैं और मनुष्य अपनी पीड़ा को भूलकर आगे बढ़ जाता है।